बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं आपका दोस्त हकीम सोहेल खान कादरी और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल हकीम सोहेल खान। उम्मीद है आप सभी खैरियत से होंगे और हमें बताए गए नुस्खों से फ़ायदा हासिल करते होंगे और वीडियो को शेयर करके अपने दोस्तों को फ़ायदा पहुंचाते होंगे। आज का नुस्खा है नज़ला ज़ुकाम खांसी। जी हाँ, नज़ला ज़ुकाम खांसी। जिन्होंने अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें। अब नुस्खे की तरफ आते हैं। अदरक लें और उसे कूटें और आधा चम्मच अर्क लें अदरक का और 1 चम्मच शहद, इसे मिला लें और स्वाद अनुसार दखनी मिर्ची डालें। सुबह शाम इस्तेमाल करें। इंशाअल्लाह 5 दिन के अंदर नज़ला ज़ुकाम हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएगा। और शुगर वाले मरीज़ इसका इस्तेमाल ना करें, इंशाअल्लाह ज़रूर शिफा होगी।